So once again, good morning to all of you. Now today we will going to solve one problem, and one problem will be given as a homework, home assignment. So today is problem four that we will going to solve. Your problem goes like this way: A, B and company, C, D and a company amalgamated with effect from 1st April 2020. Their balance sheet as on 31st March 2020 was as under. Both the firm amalgamated on the following terms. Okay, yahan pe assets or liability diya hua, so we will not see assets and liability in detail. In adjustment we will going to see each and everything. Only thing which you have to remember is A and B is a partner in B, AB company, whereas C and D are partner in C and D company. Okay, so both the firm amalgamated subject to the following terms. All assets and liabilities of both the firm shall taken over by a new firm. ठीक है, बहुत अच्छी बात. Land and building shall be appreciated by 20%. So there is an adjustment on land and building. Adjustment number 2 we have on land and building. Then adjustment number 3 says plant and machinery shall be depreciated by 10%. So we also have a adjustment on plant and machinery, that is adjustment number 3. Then adjustment number 4 says stock of AB company shall be increased by 50,000. ये बोला 50,000 से बढ़ा दो, ठीक है. And adjustment number 5 कह रहा है stock of C and D company shall be increased to 4,50,000. पहला वाला बोल रहा है 50,000 से बढ़ा दो, और ये कह रहा है कि 4,50,000 तक बढ़ा दो, ठीक है. Means this is also increased by 50,000 and this is also increased by 50,000. दोनों 50,000 से इंक्रीज होगा. So we have adjustment number 4 and 5 here, ठीक है. 4 और 5 जो adjustment है वो हमारी किससे related है, stock से. Then adjustment number 6 and 7 are related to data, which says A and B company shall be decreased by 10,000, and here it says C and D company shall be reduced to ₹3,60,000. So again on depreciation we have adjustment number 6 and 7. Okay, so these are the two adjustment which is on debtors. Next we have goodwill of AB company shall be valued ₹1 lakh, or whereas of CD shall be valued at ₹2 lakh. Okay, so that we will see while calculating our purchase consideration. Investment of AB and company shall taken over at ₹2,80,000, whereas of C and D company shall be taken over at ₹3,60,000. So there is an adjustment on investment also, adjustment number 10 and 11. ठीक है. अब balance sheet में एक चीज और देखने वाली बात है, that is investment fluctuating reserve. ये एक तरीके का रिजर्व बनाया हुआ है अगेंस्ट इन्वेस्टमेंट इफ देयर इज एनी फ्लक्चुएशन इन द मार्केट प्राइस. सो व्हाटएवर यू नो लॉस व्हिच यू नो मे ऑकर और व्हाटएवर प्रॉफिट व्हिच इज ऑकर इज टू बी एडजस्टेड इन इन्वेस्टमेंट फ्लक्चुएशन रिजर्व. सो इसको हम रिजर्व भी कंसिडर कर सकते हैं, इसको कॉन्टिजेंट लाइबिलिटी भी कंसिडर कर सकते हैं, ठीक है. सो वी विल टेक दिस थिंग एज अ रिजर्व, ठीक है. एक क्लास से मैंने इसको एज अ contingent liability करके बताया हुआ है, ठीक है. Still the answer will remain same, okay. But here in your classroom we will take this as a reserve and we will transfer to partner's capital. So we are done with all the adjustment. You are required to prepare statement showing calculation of purchase consideration, realization account, and the partner's capital account in the books of AB and company and CD and company. As well as we will also going to make balance sheet, which is not written here. They have not asked us, but we will make. ठीक है? April 2003 में problem university examination में आया है adult के. Now moving to the worksheet. Okay. As you people are aware, first of all, we always make purchase consideration. Calculation of purchase consideration to know the purchase consideration, and that amount will be carried forward to realization account. Let first of all see the assets.
कौन कौन से असेट है? लैंड बिल्डिंग, प्लांट एंड मशीनरी, स्टॉक, डेटर्स, इन्वेस्टमेंट, कैश एंड बैंक बैलेंस एंड गुडविल भी है. सो लेट राइट डाउन वन बाय वन. लैंड एंड बिल्डिंग, प्लांट एंड मशीनरी, वी हैव स्टॉक, डेटर्स, इन्वेस्टमेंट, ठीक है, कैश एंड बैंक, और एक नया आइटम तो हमने ऐड करना, दैट इज गुड फील. ठीक है, नाउ लेट सी देयर मार्केट वैल्यू. लैंड एंड बिल्डिंग पे देयर आर एडजस्टमेंट नंबर टू व्हिच इज योर लैंड बिल्डिंग इज एप्रिशिएटेड बाय 20%. सो 20% ऑफ 2,80,000 इज 56,000. सो 2,80,000 में 56,000 हम ऐड करेंगे, सो दिस अमाउंट विल बी 3,36,000. ओके, एंड इन सी एंड डी कंपनी देयर इज नो लैंड एंड बिल्डिंग. वेयर इज प्लांट एंड मशीनरी कंसर्न, एबी कंपनी में नहीं है, सी डी कंपनी में है 8 lakh, but there is an adjustment number 3 which says it should be depreciated by 10%. So 10% of 8 lakh comes to 80,000. So new value is 7 lakh. 7,20,000. Okay. Then on stock, a new price is given. Adjustment number 4 and 5 talks about stock. AB company ka humko 50,000 se badhana hai. So here it will be 3,50,000 and for C and D company, it is raised to 4,50,000. So 4,50,000. Coming to debtors, on debtors again, there is an adjustment number 6 and 7 which says AB company shall be decreased by 10,000. So 2 lakh must be 10,000 minus kar diya, it comes to 1,90,000. Whereas, aapka C and D company ka it is reduced to 3,80,000. So it comes to 3,80,000. Okay. For investment, again, adjustment number 10 and 11 says we have a new value 2,80,000 for AB company and 3,60,000 for CD company. So 2,80,000 and 3,60,000 respectively. Cash and bank balance, we will take the value which is given in the asset, 1,20,000 or 1,00,000. Okay, for goodwill, adjustment number 8 and 9 is 1,00,000 is of AB and company, whereas goodwill valued of C and D company is 2,00,000. So 1,00,000 and 2,00,000. So we got total asset which is denoted by A, 13,76,000 for AB and company and 22,10,000 for CD and company. So we are done with all the adjustment. 1, 2, 3 ये भी किया, 4th and 5th भी हमने कर लिया, which related to stock. Debtors के भी दोनों हमने कर दिए, and goodwill का भी price हमने ले लिया है, then investment also we did. So we have done with all the adjustment. Now coming to the liability side, as I said, we will only going to take creditors as a liability. So creditors का वैल्यू है 7,50,000 एंड 13 lakh, 7,50,000 एंड 13,40,000. ठीक है, creditors, ठीक है. सो हियर वी गॉट परचेस कंसिडरेशन 6,26,000 फॉर एबी कंपनी एंड 8,70,000 फॉर सीडी कंपनी. Now moving to realization account. In realization account, we will want to write down all the assets and the liability in realization account before realization on debit side and the credit side. So on the debit side, we will write to sundry assets. Amount we will take from balance sheet 12,21,000. 12,21,000. Okay. On this side, we will add buy sundry
लायबिलिटी ओके अमाउंट इज 7,50,000 एंड 13,40,000 एज इट इज 7,50,000 एंड 13,40,000 ठीक है एंड नाउ वी विल राइट बाय न्यू फर्म अकाउंट अमाउंट इज 6,26,000 एंड 13,40,000 नहीं सॉरी 8,70,000 ओके अपार्ट फ्रॉम दैट देर इज नो अदर थिंग दैट विल गोइंग टू कम इन द रियलाइजेशन अकाउंट हमने सारे एडजस्टमेंट कर लिए ऑल द असेट्स एंड लायबिलिटी आर टेकन बाय न्यू फर्म तो कुछ बचा नहीं है रियलाइजेशन के लिए दैट मच विल बी देयर इन द रियलाइजेशन अकाउंट नाउ स्ट्रेट अवे वी विल ट्राई टू फाइंड आउट रियलाइजेशन प्रॉफिट सो टू पार्टनर कैपिटल अकाउंट सो देयर आर फोर पार्टनर्स ए बी जो कौन से ए बी कंपनी के हैं वेयर एज सी एंड टी आर इन सी डी कंपनी सो लेट मेक देयर लेट कैलकुलेट देयर प्रॉफिट ऑफ ए बी कंपनी माइनस 1,76,000 1,76,000 ठीक है एंड हियर इट विल बी नो प्रॉफिट नो लॉस कोई प्रॉफिट कोई लॉस नहीं है सो हियर इट विल बी डैश तो यहां पर आपका प्रॉफिट आ जाएगा 88,000 इफ आई एम नॉट रॉन्ग 88,000 बिकॉज बोथ आर इक्वल पार्टनर क्यों इक्वल पार्टनर है Because profit sharing ratio of the partners are not given, ठीक है? Whereas CD का कुछ नहीं है because they didn't have any realization profit, है ना profit बच्चा? Sir 1,10,000 होना चाहिए। Yes, वही बोल रहा है ना बच्चा? 1,10,000. So here it will be 55,000. 50 ठीक है सो रिलेशन अकाउंट इज क्लियर नाउ मूविंग टू पार्टनर्स कैपिटल अकाउंट सो हियर इट विल बी बाय बैलेंस ब्रॉट डाउन ठीक है पीटी देखते हैं इनके बैलेंस कितने हैं 1,02,03,00,000 ओके सो 1,00,000 फॉर ए 2,00,000 फॉर बी एंड सेम 2,00,000 फॉर सी एंड 3,00,000 फॉर डी अपार्ट फ्रॉम दैट वी आल्सो हैव बाय जनरल जनरल रिजर्व ठीक है कितना अमाउंट है 1,00,000 फॉर ईबी कंपनी एंड 2,00,000 फॉर सीडी कंपनी सो इट कम्स टू 50,000 1,00,000 एंड 1,00,000 अपार्ट फ्रॉम दैट जिसे हमने कहा हमने फ्लक्चुएशन रिजर्व को एज अ रिजर्व कंसिडर कर रहे हैं सो बाय इन्वेस्टमेंट फ्लक्चुएशन रिजर्व कितना देखो बेटा 50,000 60,000 सो 25,000
30,000 ओके okay? इसके अलावा और कोई चीज आने वाली नहीं है प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट में. देयर इज नो फिक्स्ड कैपिटल मेथड वी हैव. वी डोंट हैव एनी गुडविल टू बी राइट ऑफ एंड देयर इज नो असेट व्हिच इज टेकन बाय पार्टनर और एनी लायबिलिटी व्हिच इज पेड बाय पार्टनर्स. सो स्ट्रेट अवे वी विल गोइंग टू फाइंड आउट क्लोजिंग बैलेंस. ठीक है, तो यहाँ पे आ जाएगा टू बैलेंस carry it down. Amount is 1,70,000. Realization profit नहीं लिखेंगे. By realization account और यहाँ पर हमने profit लिखना है. Realization profit. Okay. ए और बी का था 88,000 इफ आई एम नॉट रॉन्ग. 88,000 और इन दोनों का था 55,000. सो हियर इट विल बी 2,63,000. ठीक है, इसका 3,63,000. यहाँ पे 3,85,000. So this amount we will going to carry forward to balance sheet. So this is the balance sheet we have. ठीक है, चार पार्टनर हमारे पास में. कौन कौन से चार पार्टनर है? ए ए बी सी डी ए बी सी सी डी. ठीक है, इनका था 2,63,000 और उसका था 3,63,000 और उसका था 3,85,000 और उसका था 4,85,000. लुक एट योर डेटर्स 4,85,000 ओनली. यस ठीक है, नाउ मेकिंग अ डूइंग अ टोटल ऑफ इट. So it comes 14,96,000 and we have one liability with us, that is creditors. Miss Mutual. Creditors. ठीक है, कितना दोनों का मिलाकर 7,50,000 और 30,40,000. I think 20,90,000. So we got total 35,86,000. Now coming to the asset side. असेट्स में देखिए क्या क्या हमारे पास में. लैंड प्लांट एंड मशीनरी स्टॉक डेटा इन्वेस्टमेंट कैश. ठीक है, गुडविल को हम सबसे ऊपर लिखेंगे. सो हियर वी विल राइट गुडविल. लेट्स सी द अमाउंट ऑफ गुडविल. गुडविल अमाउंट इज 1,00,000 प्लस 2,00,000 कम्स टू 3,00,000. ओके, उसके बाद में हमारे पास लैंड एंड बिल्डिंग. लैंड एंड बिल्डिंग का कितना पैसा था देखिए यहाँ पे ऊपर. लैंड एंड बिल्डिंग 3,36,000. देन प्लांट एंड मशीनरी वी हैव 7,20,000. देन स्टॉक 3,50,450 कम्स टू 8,00,000. ओके, डेटर्स 1,90,000 एंड 3,80,000. So, ये आपका हो गया 5,70,000. इन्वेस्टमेंट 280 प्लस 360 6,40,000. एंड लास्ट में कैश इन बैंक वी हैव 2,20,000. लेट्स सी वेदर इट गेट टैली और नॉट. यस इट गॉट टैली. I think the problem is not difficult. Only thing is that you have to be very careful in posting your entries. आप हर एक चीज को सावधानी से करेंगे, so there is no chances of doing any kind of error. I hope this problem is clear to all of you. So we made yes, sir. Important four thing: purchase consideration statement, realization account,
पार्टनर्स कैपिटल अकाउंट, ठीक है, एंड बैलेंस शीट आफ्टर अमलगमेशन। ये नई कंपनी था, इसका नाम हमको पता नहीं है, तो हम यहाँ पे लिख देंगे ओनली अमलगमेशन, बैलेंस शीट आफ्टर अमलगमेशन। सो इज इट क्लियर टू एवरीबॉडी? यस सर। ओके, नाउ वी विल गोइंग टू सी प्रॉब्लम नंबर 5, which is your homework problem. Problem number 5 is also very simple and I hope you can able to do it. Let's see problem number 5. Julie and Lily are partners who share profit and loss in the ratio of 2:3. ठीक है, so Julie and Lily is a partners in measures JL and their profit sharing ratio is 2:3. In the similar type of business, Sona and Mona are partners who share profit and loss in the ratio of 3:2. So Sona and Mona, they are partner in measures SM and they are sharing profit and loss in the ratio of 3:2. It was agreed on 1st April 2020, the firm are to be amalgamated into measures JLSM and company as on 31st March 2020. The balance sheet of the firm were as under. Okay, so on the balance sheet we have a balance of partners plus creditors and bills payable. So two external liability we have. Bills payable is only with SM company, whereas JL don't have. On the asset side we have land, furniture, vehicle, stock, investment, debtors and bank. Okay, some investment are only with JL. SM don't have, whereas SM also don't have bank balance, whereas JL having a bank balance of 16,800. The new firm take over old firm assets as under stock. So we have an adjustment on the stock. So two different figure of stocks are given. Then vehicle again we have put a tick mark so that there is an adjustment on that. Furniture new value is also given. Then lands, new value is given. Goodwill is a new item that we will going to add to purchase consideration for calculating purchase price. Julie to take over investment at ₹36,000. So there is a adjustment on investment. This 42,000 ka investment is taken over by Julie at ₹36,000. So this investment will going to come in the purchase consideration or not? Aayega ki nahi aayega? Nahi aayega. Kyun nahi aayega? Because investment is not taken by a new firm, it is taken by a partner. So iska do effect aayega. Realization account ke debit credit side mein by Julie's capital account and on the debit side of partner's capital account, Julie ke account mein aayega 36,000. Okay? अदर असेट्स एंड लाइबिलिटी एट बुक वैल्यू, ये बाकी जो डेटर्स और बैंक बचे ये बुक वैल्यू पे नए फर्म ने ले लिया, ठीक है। यू आर रिक्वायर्ड टू कैलकुलेट परचेज कंसिडरेशन ऑफ बोथ द कंपनी, परचेज नेसेसरी लेजर अकाउंट इन द बुक्स ऑफ मेजर JL एज वेल एज SM में भी बनाओ, ठीक है। एंड वी ऑल्सो गोइंग टू मेक अ थर्ड आइटम इज वी विल ऑल्सो गोइंग टू मेक वॉट balance sheet. I hope this problem is very simple and very clear and you can able to do it. Yes sir. Okay, so I hope you can do this problem as homework. If you do not understand anything, please let me know so that in the next lecture we will going to solve this problem. Is it clear? Okay sir. Yes sir. Okay dear, let's see our homework problem number 5. First of all we will going to see all the assets which are there: land, furniture, vehicle, stock. So land, then we have furniture, vehicle, स्पेलिंग गलत, अच्छा
स्टॉक, इसका आदमी कहता है इन्वेस्टमेंट हमको लेना नहीं है, डेटर्स, डेटर्स बैंक एंड गुडविल इज अ न्यू आइटम व्हिच वी हैव टू टेक. नाउ लेट्स सी द मार्केट वैल्यू. लैंड न्यू मार्केट वैल्यू इज गिवन 3,75,000 एंड 4,95,000. सो 3,75,000 एंड 4,95,000. ठीक है, इसके बाद में नेक्स्ट आइटम अपना क्या है बेटा, फर्नीचर. फर्नीचर न्यू वैल्यू इज ऑल्सो गिवन 1,05,000 एंड 84,000. सो 1,05,000 एंड 84,000. ठीक है, नेक्स्ट वी हैव व्हीकल. व्हीकल का नया वैल्यू दिया हुआ है, यस 60,000 एंड 60,000. देन वी हैव स्टॉक. स्टॉक न्यू वैल्यू इज आल्सो गिवन 1,35,000 1,95,000 1,35,000 1,95,000. ठीक है, एंड डेटर्स वी हैव टू टेक बुक वैल्यू 1,57,500 और उसका हमको लेना है 1,56,750. ठीक है, ये वैल्यू ना 750, यस. एंड बैंक वैल्यू इज 16,800 ओनली विद JL, ऐसा के पास कुछ नहीं है. एंड गुडविल न्यू वैल्यू इज गिवन 120,000 and 90,000 1,20,000 फॉर JL और SM के लिए है 90,000. सो हियर वी गॉट अ टोटल असेट विच इज डिनोटेड बाय A ऑफ JL एंड SM. नाउ इन द लायबिलिटी वी हैव टू लायबिलिटीज, क्रेडिटर्स एंड बिल्स पेबल. क्रेडिटर्स एंड बिल्स पेबल. ठीक है, क्रेडिटर्स में देखिए लिखा हुआ बाकी असेट और लायबिलिटी हमको बुक वैल्यू पे लेना है. ठीक है, सो 150 और 250 500, 1,50,000 2,50,500. ओके, बिल्स पेबल इज ओनली विद SM कंपनी. यहां पर हमको लिखना पड़ेगा 0. यहाँ पर कितना है 1,09,500. ओके, सो वी ऑल्सो गॉट टोटल एक्सटर्नल लायबिलिटी एंड द परचेस कंसिडरेशन. वी गॉट ए माइनस बी. ए मीन्स टोटल असेट एट मार्केट वैल्यू माइनस टोटल एक्सटर्नल लायबिलिटी. सो वी गॉट 8,19,300 फॉर JL एंड 7,20,750 फॉर SM. नाउ कमिंग टू रियलाइजेशन अकाउंट. Here we want to write to sundry assets. Amount we will want to take from the balance sheet 7,50,000, 7,80,000. Okay, by sundry is. Here we will take 1,50,000, and here if we add these two things, so it comes 2,60,000, 3,60,000. Am I correct na? 3,60,000. Yes. Okay. Then we will write buy new. New firm account, and we got 8,19,300 for JL. For SM, we got 7,20,750. Okay. Apart from that, investment which is took over by Julie. So by Julie Capital. Account.
यहाँ पर आएगा जूलियस कैपिटल अकाउंट, अमाउंट इज 36,000, यहाँ पर आ गया कैश। इसके अलावा और कोई एंट्री है? आई डोंट थिंक देयर इज एनी एंट्री इन द रिलेशन अकाउंट, सो स्ट्रेट अवे वी विल गोइंग टू कैलकुलेट व्हाट रियलाइजेशन प्रॉफिट आ रहा है, ठीक है। सो टू पार्टनर्स कैपिटल अकाउंट, वी आर हैविंग टू पार्टनर्स इन जेएल एंड टू पार्टनर्स इन एसएम। So Julie and Lily, here we have Sona and Mona. So देखिए जरा कितना आ रहा प्रॉफिट, माइनस 7 lakh, 2,55,300, और इसका कितना आ रहा है माइनस 7,80,000, सो यू गॉट 3,10,750, ठीक है। नाउ लेट डिवाइड दिस बिटवीन जूली एंड लिली, दे आर शेयरिंग प्रॉफिट एंड लॉस इन द रेशियो ऑफ 2:3, सो दिस पर्टिकुलर अमाउंट डिवाइड बाय 5, सो दिस इज फॉर सिंगल यूनिट। अभी देखिए जूली का कितना है, दिस मल्टीप्लाई बाय 2, और हमारी जो लिली है उसका कितना है, दिस पर्टिकुलर अमाउंट मल्टीप्लाई बाय 3, ठीक है। सो लेट राइट डाउन हियर 1,02,120 फॉर जूली, एंड फॉर लिली इट इज 1,53,180, ठीक है। नाउ कमिंग टू सोना एंड मोना, सोना के लिए हमको करना पड़ेगा दिस पर्टिकुलर डिवाइड बाय 5, सो वी गॉट, अब ये 2 वाला हमने लगाया हुआ है यहाँ पर फॉर्मूला, यहाँ पे 3 का लगाया हुआ, तो इसको उल्टा लिखेंगे, सोना एंड मोना इज अ पार्टनर इन द रेशियो ऑफ 3:2, सो 3 आएगा 1,80,450, 1,80,450, ठीक है। वेरेज मोना का आएगा 1,20,300, आई थिंक रिलेशन अकाउंट इज क्लियर। नाउ मूविंग टू पार्टनर्स कैपिटल अकाउंट बाय बैलेंस ब्रॉट डाउन, लेट सी देयर कैपिटल 2,40,000, 3,60,000, 2,40,000, 3,60,000, और इनका 2,10,000, 2,10,000, ठीक है। इसके अलावा जनरल रिजर्व कुछ नहीं है, ठीक है। सो वी विल राइट ओनली बाय रियलाइजेशन अकाउंट, अकाउंट ब्रैकेट में लिख दिया प्रॉफिट, ठीक है। प्रॉफिट का थोड़ा फिगर अजीब सा है, 1,02,000 कितना था, 1,02,150 ना, 120 सॉरी, उसका 180 है, इसका था 1,53,180, ठीक है। सोना का था 1,80,450, और उसका था 1,20,300, ठीक है। एक बार चेक कर लेते हैं, सही लिखा था हमने 1,80,450 एंड 1,20,300, यस वी आर करेक्ट। नाउ अनदर इफेक्ट विल बी ऑन द डेबिट साइड, टू
रियलाइजेशन अकाउंट किसके लिए लिखा है? बिकॉज इन्वेस्टमेंट टेकन ओवर. यस, टेक ओवर में बाय जूली कितने मिले था? 36,000. बाकी सबका क्या आएगा बेटा? 0,0,0 डैश डैश डैश. ठीक है, अभी हमको सिर्फ बैलेंस निकालना है, तो यहाँ पे हम लिखेंगे टू बैलेंस कैरिड डाउन टू बैलेंस शीट. यहाँ पर देखिए कितना हुआ बेटा, दिस पर्टिकुलर अमाउंट माइनस 36,000. सो वी गॉट ओके, हियर द अमाउंट इज 5,13,180. यहाँ पे 3,90,450. वहाँ पे कितना? 3,70,000 था, 3,30,000, 3,30,300. ठीक है, ये आके हमारा आ गया. नाउ मूविंग टू बैलेंस शीट. ठीक है, बैलेंस शीट बन जाएगा 4 मिनट में. सो वी हैव पार्टनर लाइक जूली लिली, देन वी हैव सोना, सॉरी सोना मोना. ओके, जूली का आया था बेटा 3,06,120. ठीक है, और यहाँ पे इनका हम देखेंगे. यस, बाद में था लिली का था 5,13,180, 3,90,000, 3,90,450, एंड इसका है 3,30,300. ओके, नाउ वी विल मेक अ टोटल ऑफ इट. कितना रहा टोटल? 15,40,000. एंड वी हैव ओनली वन आइटम ऑन द, नहीं टू आइटम्स ऑन द लायबिलिटी साइड, क्रेडिटर्स एंड बिल्स पेबल. क्रेडिटर्स इज हाउ मच? 4,05,000. ठीक है, और ये है 1,09,500. ठीक है, अब यहां पर हम चलेंगे. सबसे पहले हम यहाँ पे गुडविल लिख देते हैं, गुडविल, एंड अपार्ट फ्रॉम दैट वी विल गो टू कॉपी डाउन ऑल द अदर थिंग, लैंड फर्नीचर डेटर अप टू बैंक. यहाँ पे इसको पेस्ट कर देंगे. लेट राइट डाउन द अमाउंट ऑफ गुडविल, 120 + 19, 2,10,000. ठीक है, लैंड का कितना बेटा? लैंड अमाउंट इज हाउ मच? हम यहाँ पे फॉर्मूला आगे देख लेते हैं. चलो, दिस पर्टिकुलर अमाउंट प्लस एट लैख 70,000. इसका कितना बेटा? 1,89,000. ठीक है, आप लोग भी चेक करते हो, अगर वो गलत होगा तो सब गलत हो जाएगा. 1,20,000. स्टॉक इज हाउ मच? 135 + 195, सो 3,30,000. ओके, एंड डेटर्स इक्वल्स टू 1,57,500 + 1,56,750. ओके, 250 वी गॉट, एंड बैंक वी हैव 16,800. लेट्स सी वेदर आर बैलेंस शुड गॉट टेली और नॉट. यस, आर बैलेंस शुड गॉट टेली. आई होप यू हैव अंडरस्टूड द थिंग. प्रॉब्लम वाज क्वाइट सिंपल. यस सर. So this was a homework problem in front of you, and I hope you have understood the entire problem, and there is no problem in understanding this problem. The problem was very simple. Only thing is that you have to
pass entry very carefully. Yes, sir.